चलिए आइए आज टाइम में पीछे चलते हैं और देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें। 1 साल पहले मैंने वीडियो बनाई थी ये वाली, जिसका नाम है साउंड प्रॉब्लम इन एक्टिवा 125 BS6। परेशान हो गया मैं तो इसे लेकर, ठीक है ना। ये मेरी वीडियो है। आप वीडियो शुरू करने से पहले आप इसके कमेंट्स को रीड कीजिए, सारे पॉजिटिव कमेंट्स। एक भी किसी ने नहीं कहा होगा कि यार तुम ही बस को आ रही है, मेरे को तो ये प्रॉब्लम आ ही नहीं रही है, ये है वो है फलाना ढिमकाना, कुछ भी ऐसी बातें नहीं है। आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। ये है साउंड प्रॉब्लम इन एक्टिवा 125 BS6। परेशान हो गया मैं तो इसे लेकर। मैंने पब्लिश किया 1 साल पहले, मतलब कि देख सकते हैं 20 जुलाई 2021, ठीक है। इस इतने सारे कमेंट्स मुझे रिसीव हुए हैं, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है ना। सारे लोग वही बोलेगा, आप द सेम इशू, सेम प्रॉब्लम, सेम इशू, सब कोई वही बोलेगा, ठीक है ना। वीडियो देखिए। जब से मैंने इस गाड़ी को परचेज किया तब से मुझे ये गाड़ी परेशान कर रही है। हेलो एवरीवन, आज जब मैं अपनी गाड़ी को ड्राइव पर लेके गया तो मैंने एक प्रॉब्लम को नोटिस किया, और वो प्रॉब्लम ये है कि इस गाड़ी के इस नीचे वाले पार्ट से, आपने मेरी पिछली वीडियो में भी देखा होगा, मैंने आपको बताया था कि मेरी इस वाली गाड़ी के पार्ट से पता नहीं क्यों मुझे साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। तो उस साउंड की प्रॉब्लम को रिकॉर्ड करने के लिए मैं दरअसल जब गाड़ी को ड्राइव किया तो मैंने सोचा कि इसको रिकॉर्ड करना चाहिए। अब आपके सामने एक छोटी सी क्लिप पेश करता हूँ, आप उसको सुनिए और मुझे बताइए कि आपको साउंड प्रॉब्लम आ रही कि नहीं आ रही। और शायद से हो सकता है कि आपको अपनी गाड़ी में भी ऐसी ही प्रॉब्लम आ रही हो, ऐसी ही साउंड की प्रॉब्लम आ रही हो। तो अभी आप सुनिए क्लिप। तो मैंने इसमें क्लियरली मेंशन किया है कि ईयरफोन्स को वेयर कीजिए, और ईयरफोन्स लगाने के बाद ही आपको वो जो मेन पॉइंट साउंड का है वो आपको सुनाई देगा। देखिएगा यहाँ पे, वेयर ईयरफोन्स और लिसन इन अ क्वाइट प्लेस। सुनिएगा, ये नोटिस हुई आपको वो साउंड। अब मैं आपको बताता हूं कि वो साउंड एक्चुअली आती कहां से है। तो ये अपनी गाड़ी है, और मैंने अपनी गाड़ी में जैसे ही वो साउंड को नोटिस किया, मैंने तुरंत उस साउंड को रिकॉर्ड किया, और रिकॉर्ड करने के बाद जैसे ही मैंने उस साउंड को यूट्यूब में डाला, उस वीडियो को मैंने यूट्यूब में डाला, तो लोगों का पॉजिटिव रिस्पॉन्स, मतलब कि हाँ मुझे भी आ रही, मुझे, मतलब कि वो प्रॉब्लम बहुत लोग को हो रही है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली में वो प्रॉब्लम होती कहाँ से है। थोड़ी सी गाड़ी को आगे कर लेते हैं। अच्छा, अब मैं आपको बता रहा हूं। अब आप ध्यान से देखिए, यहां पे क्या आपको दिख रहा है। यहां पे आपको दिख रहा है मेन स्टैंड, और मेन स्टैंड के पास आपको दिख रही है किक। अब देखिए, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो अगर मैं मेन स्टैंड को लगाऊंगा नहीं जब तक, तब तक ये किक बाहर आएगी नहीं। देख रहे हैं आप, ये किक जाके अड़ जाएगी, और अगर मैं निकालने की कोशिश करूंगा तो मेरे को खींच के निकालना पड़ेगा। और ये जो निशान है, ये इसी के निशान है, यानी कि इसी के खरोच है, किक के खरोच है ये, ठीक है ना, मतलब पेंट उखड़ने के। अब मैं इसको पीछे कर, देखिए मैं जैसे इसको पीछे करूंगा, ये देखिए कि जो स्टैंड है थोड़ा सा ऊपर उठा था। अब क्या होता है कि जो आपके इसमें दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण बता रहा हूं जो कि बहुत ही मेन होता है, जो कि आपका जो ये किक लीवर है, तो ये क्या होता है, बहुत ज्यादा लूज हो जाता है, इसकी वजह से ये यहां पे आके टकराने लगता है। अब जब ये टकराता है तो जब अपनी गाड़ी जब चलती है तो बहुत सारे वाइब्रेशंस क्रिएट करती है। अपनी गाड़ी स्टार्ट होती है, बहुत सारे वाइब्रेशंस क्रिएट करती है। तो जब वाइब्रेशन क्रिएट करती है तो ये मेन स्टैंड इससे वाइब्रेट होता है। अब ये मेन स्टैंड किससे अटैच हो रहा है, इसके क्लच पैनल से। अब इसके क्लच पैनल में वाइब्रेशंस तो होते ही होते हैं। आप ये अच्छे जानते थे कि इसका जो वाइब्रेशन है वो आपको फुटरेस्ट में फील होता है। तो इसका जो वाइब्रेशन है ये आता है आपके मेन स्टैंड में। अब जब ये मेन स्टैंड वाइब्रेट होता है तो ये जो किक है अगर इसमें छुपी रहेगी तो ये किक वाइब्रेट होता है, और जब ये किक वाइब्रेट हो तो ये आपको ये अनयूजुअल साउंड आपको इससे आएगी, पहली चीज। दूसरी चीज क्या होता है कि जो आपका जो मेन स्टैंड है, जब ये मेन स्टैंड का आपका जो ये बुश है वो निकल जाता है तब आपको साउंड आएगी, या तो आपका जो मेन स्टैंड है उसकी स्प्रिंग निकल गई हो तब आपको साउंड आएगी, या तो आपका जो मेन स्टैंड है बहुत ही ज्यादा लूज है जिसकी वजह से आपको साउंड आएगी। ये आप साउंड सुन रहे हैं, ये तो ये क्या है कि आपकी जो स्प्रिंग है वो एक्टिवेट हो रही है जिस वजह से आपको ये साउंड आ रही है। हो सकता है कुछ और प्रॉब्लम हो रही हो, तो आपको क्या करवाना है, क्या सॉल्यूशन है इसका। फर्स्ट ऑफ ऑल, ये जो आपको किक वाला है इसको आप टाइट करवाइए। जब ये टाइट हो जाए आपका, ये मतलब ये परफेक्टली बैठ जाए, तो देखिए कि जो आपका किक है ऐसे बाहर निकलना नहीं चाहिए इसके, हमेशा आपका जो ये किक इसमें फंसा रहना चाहिए। ये मेन चीज होती है, ये मेन प्राइमरी पार्ट है, ठीक है ना। अपना इस मेन स्टैंड को टाइट करवाइए। टाइट करवाने के बाद ये चीज चेकआउट करवाइए कि आपका मेन स्टैंड ज़्यादा लूज ना हो और डिसबैलेंस ना हो। अब डिसबैलेंस मतलब ये है कि मान लीजिए इस साइड थोड़ा ज्यादा है, उस साइड थोड़ा कम है, तो ये मेन प्रॉब्लम करता है। तो क्या होता है ना कि आपका अगर बॉडी में कुछ भी प्रॉब्लम है, कुछ भी बॉडी अगर टेढ़ी मेढ़ी, तो आपको फील होता है कि यार बॉडी मेरी टेढ़ी मेढ़ी है, फिर छोटी बड़ी बॉडी है आपकी, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स
होती हैं। तो आपको सेंटर स्टैंड को प्रॉपर्ली इसमें वर्क करवाना है, इसको बाहर निकलवाना है। फर्स्ट ऑफ ऑल कैसे वर्क करवाएंगे, कैसे ठीक करवाएंगे आप, इसे बाहर निकलवा लीजिए। बाहर निकलवाना, आप देखिए कि इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है, क्या प्रॉब्लम है इसमें, कहीं कोई चीज़ मिसिंग है, कहीं कोई पार्ट मिसिंग है, कहीं कोई नट बोल्ट मिसिंग है। नट बोल्ट निकल देखने के बाद कि अगर नट बोल्ट कहीं मिसिंग है तो नट बोल्ट फिट करवाइए, और इसमें जो ये बुश है ध्यान से बुश लगवाइए, और अगर स्प्रिंग खराब हो गई, पुरानी हो गई, तो स्प्रिंग चेंज करवाइए। चेंज करवाए तो ग्रीसिंग करवाइए, ग्रीसिंग करवाने के बाद आप स्टैंड को कसवाइए, प्रॉपर जो नट बोल्ट्स हैं उन्हें फिक्स करवाइए, इसे फिक्स करवाइए, और जो क्लच पैनल के जो वाइब्रेशंस आते हैं उसे सॉल्व करवाइए। अलग से पर्टिकुलर वीडियो बनी हुई है कि क्लच के वाइब्रेशन को कैसे सॉल्व करवाते हैं, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो इस प्रकार आपका जो ये वाली जो प्रॉब्लम है, जो मैंने 1 साल पहले वीडियो बनाई थी, और मैं अब इस चीज़ से मुक्ति पा चुका हूं, यानी कि मुझे तो प्रॉब्लम अब आती ही नहीं है वो वाइब्रेशंस वाली। तो आप इस तरीके से अपनी वाइब्रेशन की प्रॉब्लम को सॉल्व करवा सकते हैं। होप सो आपको वीडियो पसंद आएगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, लव यू ऑल गाइस, बाय, टेक केयर, पीस।